जी अस्सलाम वालेकुम भाई, ये चचा आए हैं गुडियारी से ना चचा? हाँ, गुडियारी से चचा आए हैं। ये वाला माल आज इनके पास हम सेल कर दिया, ठीक है। वो प्राइस हम लोगों का पर्सनल में बात हुआ है, ठीक है। चलिए इंशाल्लाह ये माल हमने आरके गॉड फार्म की तरफ से आज इनको सेल कर दिया है, ठीक है चचा। गुडियारी এই মালটা চলে যাবে এখন, ঠিক আছে। চলুন, যেটা ডিটেলস দিয়েছিলাম সেটা সেই ডিটেলসটা পুরো ভালো ওকে তো? হ্যাঁ ওকে। ঠিক আছে দাদা, ওকে, থ্যাংক ইউ।